ए, तुमको साला मैसेज करते हैं, रिप्लाई क्या नहीं देता है रे? बे अभी टाइम ही नहीं है रिप्लाई करने का, इसको रिप्लाई चाहिए। हे प्रभु, एक महिमा दिखा दे, जो मुझे रिप्लाई ना दे उसका मोबाइल का डिस्प्ले उड़ा दे। ताऊ जी नमस्ते। अरे नमस्ते नमस्ते बेटा, आओ आओ। मेरी शादी है ताऊ जी। अरे जरूर आएंगे ताऊ जी शादी है आप। अरे अरे आएंगे आएंगे जरूर आएंगे, खाएंगे पिएंगे ऐश करेंगे काम करेंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो? अरे ताऊ जी ऐसी बात नहीं है, सरकार ने नया नियम लगाया, शादी में 50 लोग ही आ सकते हैं। आपको आना नहीं है, मैं आपको मना करने के लिए आया हूँ। तब ससुर जी क्या सोचे है? इतना आसानी से हम अपना बेटी का हाथ आपका हाथ में दे देंगे का? पहले मेरा एक सवाल का जवाब दीजिए। अच्छा पूछिए। तो बताइए कि अकल बड़ी या भैंस? आप हमको पागल समझे का? आप डेट ऑफ बर्थ तो बताइबे नहीं किए। बाबूजी, मैंने इस छमिया से शादी कर ली है भगा के। बड़े बेकार हैं आप, और उससे भी बेकार है ये लड़की जिसने तुम्हारा हाथ थामा है। निकल जाइए हमारे घर से। बेकार मत कह दी, मुंह पे ईंट मार दूंगी। आ जाइए घर में चलिए। तो कैसे हैं आप लोग? सर कैसे है आप लोग, कैसे है आप लोग? हम ना ठीक है, का करबे, खलिहर चला था, कोनो जुगाड़ लगवाओ ना। आज सालों को नहीं छोड़ूंगा मैं। जा, इन्हें ऐसे नहीं, इन्हें दिमाग से मारते हैं। अगर तूने ऐसे मारने गया ना, वो देख कितना मोटा है, तो पटक पटक के मारेगा। तो क्या करूं मैं? एक काम कर, तू उनके पास जा और जाके मार खा। मैं सारी वीडियो बना के पुलिस स्टेशन में दे दूंगा। सालों को फांसी करा देंगे, फांसी। हाँ ठीक है, जा मार खा। देख लेंगे सालों को। तूने वीडियो ली? भाई नंबर वीडियो लिया, देख। सालों को मारो, मारो, कुत्ते की तरह मारो। बरोबर मारो, सालों को मार। अबे साले, देख के मेरा तो मन कर लिया होता। भाई तू फिर से जा, ये बार पक्का मैं वीडियो उतारूंगा। हाँ ओके। फोन काट। जब चार दोस्त खड़े हुए करे ना, तो ये वाले नाटक मत करे करो कि सेटिंगों से बात कर रहा हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता। आज के बाद इससे बात मत करना। ओके भाई यार, नहीं करूँगा आज के बाद बात। और बता। नहीं करेगा तो नंबर मुझे दे देला। मतलब यह बात नहीं करूँगा, घर बैठ के करूँगा, दोस्तों में करूँगा। जो लोग अपनी गर्लफ्रेंड को चांद समझते हैं, उनको मैं बता दूं, आपसे पहले चांद पर 17 लोग चढ़ चुके हैं। जय शनि महाराज। अरे क्या लेना आया है? तेल लेन आया हूँ। अरे तेरा बाप ने होटल खोल रखी है क्या? चल भाई, बाल काट दे। बाल छोटे कराने हैं, बड़े भी कर सके क्या? रुक जा, क्यों नाच रहा है इतना? तेरी लोनिया को लेके जाएंगे और खाना भी खा के जाएंगे और साले दहेज भी लेके जाएंगे। इसमान नाच रही हूँ। तू क्या नाच किया है? मैंने तो खिलाया 18 साल, तुम खिलाओगे सारी जिंदगी। सर आप इतने हैंडसम हैं, तो इस खूबसूरती का राज बताओगे हमें? दारू पीऊं मैं, दारू सुबह शाम पीऊं मैं, 4 बार मैं पीऊं ही ना। तो सर आपका फेवरेट सॉन्ग कौन सा है? मेरा फेवरेट गाना, मैं सवारी, मेरा प्यो सवारी, मेरा दादा सवारी, मेरी अम्मा बेवड़ी। खाने को दे रहे। अरे तेरा बाप ने होटल खोल रखी है क्या? अंड मंड का टोला, अंड मंड का टोला। भाई लॉकडाउन क्यों ना खोला? सेटिंग याद आ गया। कहाँ भाग रही है? लोंडिया लेके ही जाएगा। मैं ना लेकर जाने का हूँ, बुलेट को कह के साइकिल दे रहा हूँ सालो। तुझे चलानी आवे तुझसे?
चलानी तो आवे लेकिन स्टार्ट करनी ना आती। उसकी गली में मुझको जाना नहीं। तो माता चोद मत जाना। कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है? मेरे महबूब कयामत होगी, बाप रे बाप आज सिवा तेरी गलियों में मुहाबत होगी, म्या तेरी नजरें तो गिला करती है। डीजे विकास रुक भाई ऐसे धक्का लगा के क्यों जा रहा है भाई? चलाना ही भूल गया है यार। वो तो एडिटिंग में लगा दूंगा, तू बस चुप रही है। आज ले तो हमरा घर के हाथ ना लगैलस, ते काहे लगैली हास? का उखड़बो आबो फरिया लो। ए भैया जगह छोड़ा। हे तू क्या हुआ? हमरा तरफ से बढ़ो ना तो ओकरा तरफ से बढ़ो ना तो ये मरवावे आइल बढ़ो। मुझे भी करना है यार, मेरे को भी आता है, मुझे भी आता है। ला बॉटल ला। मैं ना 2 लड़कियों से शादी करूंगा। अबे साले क्यों? एक से शादी करूंगा तो वो मुझसे लड़ेगी ना, और 2 से शादी करूंगा तो वो आपस में लड़ेंगी। पता है वो भी किसके लिए? मेरे लिए। यह वीडियो सिर्फ उन लड़कों के लिए है जो कहते हैं लड़कियां सिर्फ पैसों से प्यार करती हैं। मालूम है तो कमाते क्यों नहीं? नागिन पिक्चर का लहरा वाला। भाई मेरा दिल तो धक धक धड़कता है, तेरा कैसे धड़कता है? हाँ भू भी भूभा का बात है, हिंदी बोल। अरे यार भू। सभी इंटेलिजेंट लोगों से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ। अगर साली आधी घर वाली होती है तो 2 साली को मिलाकर एक पत्नी बना सकते हैं क्या? भाई बाबा उसने मेरे को मारा, चल मारने का। किसने मारा तेरे को? चल किसने मारा? हाँ किसने मारा? हाँ किसने मारा भाई? किसने मारा? अरे भाई तूने मारा क्यों नहीं? इसने एक बार मेरे को भी मारा था। भाई हाँ सुना है अब स्कूल जल्दी खुलने वाले हैं। अरे यार क्यों टेंशन ले रहा है? स्कूल खुलेंगे, पहले ही दिन स्कूल जाके जोर से खांस देंगे, फिर से 2 महीने की छुट्टी। मैं आई कम इन सर। पप्पू कल तुम स्कूल क्यों नहीं आए? सर वो गर्लफ्रेंड से मिलने गया था। किस लिए? मैंने पूछा किस लिए? हाँ सर 20-25 किस्त तो ले ही लिए। कोई हमें भी पटा लो, गरीबों की दुआ लगेगी। अरे यार काहे उदास बैठा है? अरे का बताए भाई, कल रात में चोर आए। हाँ कनपट्टी तर बंदूक सटाया। हाँ। और पूछा माल किधर है? तो फिर तो हम कह दिए पड़ोस में। और साला बड़ी मारा यार, बहुत बड़ी मार रहा है। भाई हाँ ये रास्ता दिल्ली जाता है। हाँ रास्ता दिल्ली जाता है। हमको दिल्ली जाना, कैसे जाएं? आपके पास गाड़ी है? पैदल हो? हम पैदल हैं। अच्छा ऐसे जाना है। मैं देख के नहीं चल सकता। मेरा मुर्गा निकल गई, मेरी जबान टूट गई। तो आज हमारे साथ है फेफड़ा यादव। तो ये आज आपको बताएंगे कि वीडियो वायरल कैसे होती है टिकटॉक पर। तो बताइए कि वीडियो वायरल कैसे होती है। हाँ भू भी अरे यार भू। एगो बात जान जाइए, हमरा से सुंदर इस दुनिया में केहू ना होई। मत कर इतना गुरूर सूरत पे।
मैं थूकता हूँ तेरी सूरत पे, थूक कर दिखाऊं? लो भाई राशन लो। भाई प्लीज फोटो मत खींचो। भाई फोटो नहीं खींच रहे, टिकटॉक वीडियो बन रही है। क्या भाई सही में? 1 मिनट रुको तो फिर।